मेरे नबी ने सलाम दा कलमा पढ़ने वालों मुसलमानों ए कौन अबू बकर मेरे नबी दे या मेरे नबी दे बचपन दा यार अबू बकर मेरे नबी दी जवानी दा यार अबू बकर मेरे नबी दे बुढ़ापे दा यार अबू बकर मेरे नबी दी तजारत दा यार अबू बकर मैं अबू बकर दे कलमा पढ़न दा वाकया अबू बकर दे ईमान ले आन दा वाकया अबू बकर दी हिजरत दा वाकया इंशाल्लाह अगले खुतबे दे अंदर बयान करना है। पहले मैं तुहानू दसना चाहना वा अबू बकर कौन है अबू बकर दा मुकाम क्या है अबू बकर दी शान क्या है अफजलु बादल अंबियाई अबू बकर। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا هو مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فأحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني فهما ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا قال النبي صلى الله عليه وسلم
افضل بعد الانبیاء ابو بکر. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم دي حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک دی ذات اقدس و اعلی و بالا واسطے جو کل کائنات دا داتا مشکل کشا حاجت روا غوث اعظم دستگیر علا کل شیء قدیر انگنت لا تعداد بے حد و حساب درود و سلام آقائے دو جہاں سرور کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات پاک واسطے اللہ رب العالمین دا جتنا بھی شکر ادا کریے تھوڑے جس رب العالمین نے سانو سارے بر وقت اپنی پاک اور برکتاں والے عزتاں والے گھر دے اندر آن دی توفیق عطا فرمائیے. اللہ کو دعا ہے اللہ ساڈا ساریاں دا بر وقت آنا اپنی بارگاہ اندر قبول فرما کے اللہ کریم ساری زندگی دے پچھلے صغیرہ کبیرہ سارے گناہ معاف فرما دے. الحمدللہ پچھلے کئی خطبات تو نبی محترم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی شان پاک اور آپ دے مقام پاک دا ذکر ہو رہے ہیں. آج انشاءاللہ تعالی اپنے وعدے دے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے ہاتھ تے سب تو پہلے بیعت کرنے والے پہلے مسلمان دا ذکر کرانگے کہ جنہ دا نام امیر المومنین خلیفۃ المسلمین خلیفہ اول سسر رسول سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نو اللہ نے بڑیاں ہی شانہ عطا فرمائیاں جنا شانہ دا ذکر رب دے قرآن اندر بھی موجود ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے صحیح فرامین اندر بھی موجود ہے. قرآن پاک دی جڑی آیا مبارکہ آپ احباب دے سامنے شروع اندر تلاوت کیتی اللہ رب العزت نے اس آیا مبارکہ دے اندر نبی کریم اور نبی پاک دے یار غار ابو بکر صدیق دا ذکر فرمایا. ہجرت دی رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
हजरत अबू बकर सिद्दीक नू लेके चले और किस तरीके नाल गार अंदर पहुंचे, फिर अल्लाह ने ऐते पाक नाजल फरमाई। इंशाल्लाह अगले खुतबा जुमातुल मुबारक दे अंदर आप दी हिजरत दा जिक्र भी करांगे। आज इंशाल्लाह तआला कुरान व हदीस दी रोशनी च मैं सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु दा मर्तबा और फजीलत बयान करनी है, ताकि आप अहबाब नू इस बात का इलम होवे कि जिस हस्ती का जिक्र असी सुन रहे हैं उस हस्ती का अल्लाह दे हां और नबी करीम दे हां मुकाम क्या है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु दा जिक्र कुरान पाक अंदर कई जगह ते आए, बल्कि सहाबा दी शान अंदर जितनिया भी आयात ने हर आयात दे मिसदाक विच अबू बकर सिद्दीक मौजूद है। 800 दे करीब आयात और इनफरादी तौर पर भी अबू बकर दा जिक्र रब्बुल आलमीन ने कई मुकामात ते फरमाया है। वल्लैल इदा यग्शा वन्नहार इदा तजल्ला वमा खलक ज़कर वल उन्सा इन्न सायकुम लशत्ता फअम्मा मन अअता वत्तका वसद्दक बिल हुस्ना फसनुयस्सिरुहु लिल युस्रा। अल्लाह फरमांदे ने रात की कसम जदों छा जाए, दिन की कसम जदों रोशन हो जाए, ओ जात जिन्हें नर और पैदा नू नर और मादा नू पैदा फरमाए, यानी औरत और मर्द नू पैदा फरमाए, अल्लाह करीम कसमा उठान तो बाद हजरत अबू बकर की तस्दीक का जिक्र फरमा रहे। फरमाया अल्लाह की राह अंदर खर्च भी कर दे, अजाबे इलाही तो डरदा भी है और नेक बात की तस्दीक भी कर दे। इस तो मुराद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला। कुरान पाक दे एक होर मुकाम अल्लाह करीम ने कुरान करीम अंदर सैयदना अबू बकर सिद्दीक नु मुखातब फरमाया, कदों जदों हजरत अबू बकर सिद्दीक दे भतीजे ने अम्मी ऐशा ते तोहमत लगाई, मिस्ताह रजी अल्लाह तआला अन्हो। हजरत अबू बकर सिद्दीक महाना राशन भेजते ने इंदे घर, बड़ा गुस्सा आया भी मेरी बेटी ते बुहतान लाने वाले दे अंदर मेरा भतीजा भी शामिल है, कसम उठाई कि अज तो बाद मेरा इंदे नाल कोई ताल्लक नहीं। अल्लाह ने आसमाना तो कुरान नाजल फरमाया, अल्लाह फरमांदे ने वला यातिल उलुल फजल मिनकुम वसाअति अन युतु उलिल कुरबा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फी सबीलिल्लाह वल याफू वल यस्फहु अला तुहिब्बूना अन यग़फिरल्लाहु लकुम वल्लाहु गफूर। अल्लाह करीम फरमांदे ने अल्लाह ने तुहानू अपने फजल दे नाल अपने करम दे नाल माल अंदर वसत अता फरमाई है, तुसी कसमा ना उठाओ अपने कुर्बतदारां ते मसाकीन ते गुराबा ते ना खर्च करन दिया। आमीना दे लाल हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीने ते कुरान आया, हजरत अबू बकर ने सुनिया ते फौरन ही अल्लाह दी कसम उठा के कहिंदे ने कि मैं रब दी इस आयत ते अमल करांगा और अपने कुरा रिश्तेदारां ते अजीजो अकरबा ते और मसाकीन ते खर्च करांगा, जेड़ी कसम मैं उठाइए उस तो मैं रब्बुल आलमीन को माफी मांगना। यानी अपने जज्बात कुरान दी आयत सुनन तो बाद फौरन ही खत्म कर देते।
इस वास्ते ते आमीना दे लाल हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफजलु बाद लंबिया अबू बकर सहाबी रसूल ते हजरत अबू बकर सिद्दीक तो चलदा चलदा थोड़ा जिहा अगे गुजर गया ते नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने अबू दरदा क्यों उस शख्स तो अगे गुजरना है कि जिसनू अल्लाह ने नबिया तो बाद सब नालों आला शान और मुकाम अता फरमाई। हदीस के अल्फाज ने अबू बकर सिद्दीक नालों बेहतर इंसान ते ना सूरज तलू होया ना गुरूब होया, यानी अबू बकर सिद्दीक नालों बेहतर इंसान अल्लाह दे नबी दी उम्मत दे अंदर है ही, उची बोलो है ही कोई। आमीना दे लाल मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा कलमा पढ़ने वालों अल्लाह दे नबी पाक नाल प्यार करने वालों मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीआं बीवियां नूं मावां मनने वालों अल्लाह दे नबी पाक दे सहाबा अहले बैत नाल अकीदत रखने वालों मुसलमानों रब्बे कायनात दा कुरान अल्लाह फरमांदे ने इल्ला तंसुरूहु फकद नसरहुल्लाह इज अखरजहुल्लज़ीन कफरू थानिया सनईन इज हुमा फिल ग़ार इज यकूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना फअन्ज़लल्लाहु सकीनतहु अलैह वअय्यदहु बिजुनूदिल लम तरौहा वजअल कलिमतल्लज़ीन कफरु सुफ़ला वकलिमतुल्लाहि हियल उलिया वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम। मुसलमानों रब्बे कायनात ने कुराने करीम अंदर अल्लाह दे नबी अलैहि सलातो व सलाम दे यारे गार नो लिसाहिबी आया जिमें अल्लाह ने अबू बकर दी सहाबियत दा जिक्र कीते अल्लाह दे नबी दे किसे होर यार दी सहाबियत दा जिक्र नहीं फरमाया। लाहौरियो अल्लाह दे नबी दा हर यार याला मेरे नबी दा हर यार शान वाला 1 लख कमो पेश 44,000 मेरे नबी अलैहि सलाम दे सहाबी ने हर सहाबी नबी जन्नती है लेकिन इन्हां दे विचों अल्लाह ने मेरे नबी अलैहि सलातो व सलाम दे हाथ ते बैत करन वाले वो 1400 सहाबा नूं वखरा शान अता कीते जिन्हां दे बारे अल्लाह फरमांदे ने लकद रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीना इज़ युबायिऊनका तहत शजरा। इस आयत दे मिस्ताक अंदर भी हजरत अबू बकर सिद्दीक मौजूद ने मुसलमानों इन्हां दे विचों अल्लाह ने बदरियां नूं आला मुकाम अता फरमाए जिन्हां दे बारे अल्लाह फरमांदे ने बदरियो आज तो बाद कोई नेकी करो ते भावे गुनाह करो रब्बे कायनात ने तुहाडियां अगलियां पिछलियां सारियां माफ कर दित्तियां ने। बदरियां दे विचों अल्लाह ने अशरा मुबशरा नूं शान अता कीते अबू बकर बदरी भी है अशरा मुबशरा भी है। अशरा मुबशरा कौन ने ओ नबी दे 10 यार जिन्हां दा नाम लैके आमीना बिलाल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत दियां खुशखबरियां अता कीतियां। अबू बकर इन फिल जन्ना उन्हां दे विचों पहला अबू बकर आमीना बिलाल फरमांदे ने अबू बकर इन फिल जन्ना व उमर फिल जन्ना व उस्मान फिल जन्ना व अली फिल जन्ना व तलहा फिल जन्ना ना लै लैके नबी अलैहि सलाम ने 10 यारां नूं जन्नत दी खुशखबरी अता की। आमीना बिलाल दा यारे हजरत अमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अनहु सहीह बुखारी दी हदीसे पाके मेरे नबी अलैहि सलातो व सलाम दे कोल आया आके आंदे सोने
अल्लाह दी इस कायनात अंदर सब तो ज्यादा तुसी प्यार किदे नाल कर दे हो। मेरे नबी ने फरमाया ऐशा दे नाल, मेरे नबी ने सलाम तो सलाम दा यार आंदे सोने मर्दा दे अंदरों फरमाया ऐशा दे बाप अबू बकर दे नाल, अल्लाह दे नबी जी इस तो बाद फरमाया उमर दे नाल। इस तरह मेरे नबी ने कई आदमियों का नाम लेके तरतीब दे नाल मुहब्बत का इजहार किया, जिन्हां दे विचों हजरत ऐशा का पहला नंबर है, मर्दा दे अंदरों हजरत अबू बकर सिद्दीक का पहला नंबर है। आमीना बिलाल अलैहि सलाम ने फरमाया लोगो तुहाडे विचों सब नालों बेहतरीन इंसान अबू बकर सिद्दीक है। अबू बकर जैसे होर कोई शख्स नहीं, अबू बकर जैसे ईमान वाला, अबू बकर दी शान वाला, अबू बकर दे रुतबे वाला अल्लाह दी जमीन ते होर कोई बंदा नहीं। यानी सूरज अबू बकर जैसे इंसान तो अलावा किसे होर बंदे ते अल्लाह अकबर अल्लाह, जिन्हों अल्लाह ने अबू बकर जैसिया शाना दीदिया होवन तलू नहीं होया, खरूब नहीं होया। आमीना दे लाल फरमांदे ने इब्ने माजा दी रवायत हजरत इमाम अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने सही आख्या है, फरमाया लोको अल्लाह तो अलावा मेरा जिगरी यार कोई नहीं, मेरा जिगरी दोस्त कोई नहीं, यानी मेरा खलील कोई नहीं। मेरे बेली ते बड़े ने, मेरे यार ते बड़े ने, लेकिन मेरा जिगरी यार अल्लाह तो अलावा कोई नहीं। अगर मैं किसे नो अपने तो अलावा जिगरी यार बनांदा, मैं अपने अबू बकर नू बनांदा रजी अल्लाह ताला। सारे पढ़ो रजी अल्लाह ताला, रजी अल्लाह ताला नुहो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला नुहो नू अल्लाह तो अलावा अपना जिगरी यार बनांदा, अपना जिगरी दोस्त बनांदा ते अपना खलील बनांदा, लेकिन अल्लाह ही काफी है। अबू बकर नाल मेरा इस्लामी भाईचारा है, मेरे नबी अलैहि सलातो सलाम दा यार अबू बकर आप दी मजलिस दे अंदर बैठा है। आमीना दे लाल फरमांदे ने जिहड़ा बंदा अपने टखनिया तो नीचे अपनी चादर नु लटकांदा है, अपनी सलवार नु लटकांदा है, अपने तहमद नु लटकांदा है तकबर दी वजह तो कल कयामत वाले दिन अल्लाह नु अपनी नजर रहमत नाल नहीं वेखणगे, अल्लाह नु नजर रहमत नाल नहीं वेखणगे। अल्लाहु अकबर अल्लाह उंदे टखने जहन्नम दे अंदर जलाए जाणगे। जिहड़ा बंदा अपने टखनिया ते चादर रखदे या अपने टखनिया ते सलवार रखदे या अपने टखनिया ते कपड़ा कोई भी रख दे, पेंट रख दे, ट्रोजर रख दे। आमीना दे लाल दे यार अबू बकर फरमांदे ने सोनिया मेरे एक एक साइड दा कपड़ा यानी मेरा तहमद अक्सर मेरे टखनिया नु ढाप देंदा है, अक्सर मेरे टखनिया नु ढक देंदा है। अल्लाह दे नबी जी, मेरे नबी अलैहि सलाम जी, अगर मैं मुकम्मल तवज्जो देवा ते अपने टखने नु नंगा रख सकना वा? मेरे नबी मुस्कुराए ने, मुस्कुरा के आंदे ने बेलिया अल्लाह ने तेनू तकबर तो आजाद किया है। अबू बकर तेरे अंदर तकबर नहीं आ सकता, तेरे अंदर गुरूर नहीं आ सकता। मुसलमानों आओ मैं पहले मुसलमान का जिक्र कर रहा वा, जिस मुसलमान का जिक्र रब का कुरान कर दे, आमीना दे लाल का फरमान कर दे, हर मुसलमान कर दे, हर ईमान वाला कर दे, जिंदे की ईमान की गवाही देण तो बगैर बंदा मोमन हो सकता। पहला मुसलमान जिंदे की ईमान की गवाही देण तो बगैर बंदा कामल ईमान वाला हो सकता, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत उमर फरूक दी आपस दे अंदर लड़ाई हो गई है, अल्लाह अकबर अल्लाह आपस दे अंदर झगड़ा हो गया, ते हजरत अबू बकर सिद्दीक फौरन ही हजरत उमर नू मना लेंदे ने, हजरत उमर नू मनाने दीआं कोशिशां करदे ने, माजरत करदे ने, माफी मंगदे ने, लेकिन हजरत उमर गुस्से दे अंदर हजरत अबू बकर सिद्दीक नू माफ नहीं करदे। अल्लाह दे नबी ने सलाम दे कोल आ रहे ने ते मेरे नबी ने दूरों ही वेख के मुस्कुरा दिता,
फरमाया सहाबा लगदे मेरा यार अबू बकर किसे नाल झगड़ा करके आ रहे है, किसे नाल लड़ के आ रहे है। अल्लाह दे नबी अलैहि सलाम दे कोल आए ने, मेरे नबी फरमांदे ने अबू बकर की गल, फरमाया सोनिया मेरी ते उम्र दी किसे मामले दे अंदर बहस हो गई है, तू तकरार हो गई है, गलती मेरी है। अल्लाह दे नबी जी मैं उमर को माफिया भी मंगिया ने, पर उमर ने मैनू माफ नहीं किया। इतनी देर दे अंदर हजरत उमर का गुस्सा भी ठंडा हो गया। हजरत अबू बकर नो लभदियां लभदियां आमीना दे लाल हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल आए ने। जदों मेरे नबी अलैहि सलाम नो उमर ने, जदों नबी अलैहि सलाम ने उमर नो आंदिया वेखिया, मेरे नबी अलैहि सलाम दा चेहरा गुस्से दे नाल अल्लाहु अकबर अल्लाह सुरख हो गया, ते आमीना दे लाल हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्से दे अंदर आ गए। हजरत अबू बकर आप दे सामने दो जन हो के बह गए, आप दे सामने हाथ जोड़दे ने, आंदे ने सोणिया पहल मैं ही कीती है, अल्लाह दे नबी जी ज़ियाती मैं ही कीती है, उमर नू कुछ ना आखियो। हजरत उमर आए ने, मेरे नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने लोको तुसी उस बंदे नू तंग कर दे हो जिस बंदे ने सब तो पहले मेरी तस्दीक कीती। जदों तुसी मैनू झूठा कहिंदे सो इन्हें मैनू नबी मन्या, जदों तुसी मैनू अल्लाह अकबर अल्लाह नबी मनण वास्ते तैयार नहीं सो, सब तो पहले बगैर दलील तो कलमा पढ़न वाला मेरा यार अबू बकर है। मेरे अबू बकर नू सदान तो बाद आ जाओ, मेरे अबू बकर नू तंग करन तो बाद आ जाओ। लोगो नबी दे यार कहिंदे ने अल्लाह दे नबी दे इस फरमान तो बाद किसे ने अबू बकर सिद्दीक नू दोबारा तंग कीता? हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हो फौरन हजरत अबू बकर को माफी मांगते हैं। आमीना दे लाल फरमाते ने लोगो जदों सारे मैनू जुठला रहे सन अबू बकर सी मेरी तस्दीक करने वाला और मेरा कलमा पढ़ने वाला, यो अबू बकर है जिन्हों सिद्दीक का लकब अता करने वाला खुद अल्लाह है। मिनन नबीना व सिद्दीकीना व शुहादा आमीना दे लाल बैठे हुए ने। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब बयान फरमाया, फरमाया सहाबा मैनू ख्वाब दे अंदर दूध दा एक प्याला दिता गया, मैनू दूध दा एक प्याला पेश किया गया, मैं रज के पीता, इतना रज के पीता कि मेरा जिसम शेर हो गया, खूब रज के दूध दा प्याला पीता। आमीना दे लाल फरमांदे ने मैं पीन तो बाद ओ प्याला अबू बकर सिद्दीक नू पकड़ा दिता। अल्लाह दे नबी जी इस तो मुराद क्या है? फरमाया इस तो मुराद इलम है। उची बोलो इस तो मुराद इलम है। याद रखना अल्लाह ने अबू बकर सिद्दीक नू जेड़ियां शाना अता कीतियां ने अबू बकर सिद्दीक दे इलम दी वजह तो अता कीतियां ने। सहाबा बयान करदे ने मर्दां दे विचों अबू बकर सिद्दीक नालों वड्डा आलम, साडे वहमो गुमान अंदर भी वह मसला ना होंदा जिहड़ा अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हो समझ जांदे। अल्लाह दे नबी बैठे ने फरमाया बेलियो अल्लाह ने अपने एक बंदे नूं इख्तियार दिते, भावे दुनिया ते रह ले भावे जन्नत अंदर आ जाए, अल्लाह दे उस बंदे ने जन्नत वाले इख्तियार नूं पसंद कर लिया। अबू बकर रोन लग पे, सहाबी बयान कर दे अबू बकर पता नहीं नबी पाक केड़े बंदे दी गल कर रहे ने, ते हजरत अबू बकर फरमांदे ने अल्लाह दी जमीन ते होर केड़े जिन्हों अल्लाह इख्तियार दवे के दुनिया ते रहना जे दुनिया ते रह लो, जन्नत अंदर आना जे ते जन्नत अंदर आ जाओ। अल्लाह अकबर अल्लाह इसे वास्ते अबू बकर सिद्दीक नू हम राजे नबूवत भी आख्या जाता है। हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सारे पढ़ लो एक बारी सल्लल्लाहु
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा कलमा पढ़ने वालो सही बने हब्बान दी रवायत है। आमीना बिलाल फरमांदे ने अल्लाह ने मेनू इलम अता कीता, मैं रज के इलम हासिल कीता। उस तो बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु दी वारी है। फिर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इलम हासिल कीता। नबी पाक तो बाद दुध दा प्याला पकड़न वाले हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने आमीना बिलाल दे के यार मेरे नबी को आया, आके आंदे सुनया मैं रात नूं एक ख्वाब वेखीए, ख्वाब दे अंदर मैं वेखे आसमाना तो अल्लाह अकबर अल्लाह घी ते शहद आसमाना तो गिरे। अल्लाह दे नबी जी आसमाना तो शहद ते घी गिरे, लोकी उस घी नूं पकड़े ने, उस शहद नूं पकड़े ने, अपनी अपनी ताकत दे मुताबक लोगों ने शहद ते घी इकट्ठा कर लिया। अल्लाह दे नबी ने सलाम दी, फिर आसमान की तरफ एक रस्सी लटकी है, रस्सी दे नाल अल्लाह अकबर अल्लाह एक बंदा आसमान ते चढ़ गया, दूसरा बंदा भी आसमान ते चढ़ गया, तीसरा बंदा आसमान ते चढ़ रहा है, रस्सी टुट गई है, फिर रस्सी जुड़ गई है। अल्लाह दे नबी ने सलाम जी, अल्लाह अकबर अल्लाह को भी बंदा आसमाना ते चढ़ गया। आमीना बिलाल दा यार अबू बकर बैठे आंदे सुनया अगर इजाजत देवो इस ख्वाब की तबीर मैं बयान करा। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने हां अबू बकर इस ख्वाब की तबीर तुसी बयान करो। सहीहुल बुखारी दे अंदर ख्वाब मौजूद है। आमीना बिलाल दा यार अबू बकर कहंदे सुनया उस घी तो मुराद उस शहद तो मुराद अल्लाह दा कुरान है, अल्लाह दे नबी ने सलाम दी वही है। लोगों ने अपनी अपनी ताकत के मुताबिक कुरान याद किया है, किसी नूं थोड़ा याद है, किसी नूं बहुता याद है। उस रस्सी तो मुराद आमीना बिलाल जी अल्लाह अकबर अल्लाह नबूवत वाली रस्सी है, इलम वाली रस्सी है। तुसी उस तो अल्लाह अकबर अल्लाह उस रस्सी नूं पकड़ के सब तो पहले आसमाना वाले तुसी चढ़े हो, उस तो बाद तुहाडा जान, उस तो बाद तुहाडा खलीफा यानी तुहाडा पहला खलीफा, फिर दूसरा खलीफा, फिर तीसरा खलीफा। अल्लाह दे नबी ने सलाम दा यार कहंदे सुनया क्या है मैं ख्वाब सही बयान कीती है। आमीना बिलाल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ अबू बकर ख्वाब दा कुछ हिस्सा अल्लाह अकबर अल्लाह गलत है, बाकी तेरी ख्वाब दी तबीर ठीक है। मेरे नबी ने सलाम दा कलमा पढ़ने वालों मुसलमानों एक कौन अबू बकर है, मेरे नबी दे बचपन दा यार अबू बकर है, मेरे नबी दी जवानी दा यार अबू बकर है, मेरे नबी दे बुढ़ापे दा यार अबू बकर है, मेरे नबी दी तजारत दा यार अबू बकर है। मैं अबू बकर दे कलमा पढ़न दा वाकया, अबू बकर दे ईमान ले आन दा वाकया, अबू बकर दी हिजरत दा वाकया इंशाल्लाह अगले खुतबे दे अंदर बयान करना है। पहले मैं तुहानू दसना चाहना वा अबू बकर कौन है, अबू बकर दा मुकाम क्या है, अबू बकर दी शान क्या है। अफजल बादल अंबियाई अबू बकर एक रवायत दे अंदर आंदे आमीना बिलाल ने फरमाया मुसलमानों नबियां तो बाद सब नालों वाला शख्सियत अबू बकर दी है। एक रवायत दे अंदर आंदे मैं मुहम्मद सारे पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बाद अल्लाह ने सब नालों वाला इंसान अबू बकर सिद्दीक नू बनाया। ओए लोको मेरे नबी अबू बकर उमर ते कितना इतमाद करते ने, आमीना बिलाल बैठे हुए ने। मेरे नबी अलैहि सलाम ने फरमाया बेलियो एक बंदा है जिन्हें अपनी बैल ते बहुत सारा समान लद लिया, अपनी बैल ते अपनी गाय ते बहुत सारा बोझ डाल दिता। ए बैल इंसाना की तरह बोल दी है ते बोल के आंदी है मेरे मालका मैं ते हल जोन वास्ते बनी हाँ, मेरे मालक ने मेरे ते बोझ डाल दिता। अल्लाह दे नबी फरमाने ने
उस गाय का मालक इस गल सुन के बड़ा हैरान होया कि गाय भी बोल दी है ऐल पिया बोल दे सही मुस्लिम दी रवायत पा के अल्लाह दे नबी ने सलाम दे सहाबी मौजूद ने फरमाया बेलियो इस गाय दे बोलन ते तुसी ईमान रख दे हो जी अल्लाह दे नबी तुसी कह दिता गाय बोल दी है असी ईमान रखने आ फरमाया सहाबा सुन लो अगर मेरा अबू बकर ते उमर इथे हुंदा वह भी मेरी बात की तस्दीक करदा कहो सुभान अल्लाह आमीना दे लाल नूं इतमाद कितने अल्लाह दे नबी फरमांदे ने एक बकरियां चराण वाला बकरियां दा चरवाहा बकरियां पिया चरांदे एक भेड़िया आया एक बगियाड़ आया बकरी नूं अपने मुंह दे अंदर ले लिया अल्लाह अकबर अल्लाह ते उच्चे टीले दी तरफ भज पिया बकरियां दे चरवाहे ने अपनी बकरी नूं छुड़ा लिया ये भेड़िया सामने पहाड़ी ते जाके बह जांदे ते इंसानां दी तरह गल्लां करदे आंदे बकरियां चराण वाले अल्लाह ने मैनूं रिजक दिता तू मेरे कोलों खोलिया कोई गल नहीं उस दिन तेरिया बकरियां नूं मेरे कोलों कौन बचाएगा किस दिन जिस दिन ईद दा दिन होएगा तुसी सारे अपने कम्मां दे अंदर मशगूल होवोगे तेरिया बकरियां आजाद होवन गियां मैं तेरिया बकरियां नूं चीर पाड़ देवांगा या उस दिन जदों कयामत दियां सख्तियां वाकियां हो जाणगियां अल्लाह दे नबी फरमांदे ने भेड़ियां बोलिया ते बकरियां चराण वाला बकरियां दा चराहा बड़ा परेशान है बड़ा हैरान है कि भेड़ियां पियां बोल दे एक बगियाड़ पियां बोल दे अल्लाह दे नबी फरमांदे ने बेलियो मेरी इस बात ते तस्दीक कर दे ओ जी आमीना देलाल असी तुहाडी इस बात की भी तस्दीक करने आ कि बगियाड़ बोलिया भेड़िया बोलिया अल्लाह दे नबी फरमांदे ने मेरा अबू बकर मौजूद हुंदा मेरा उमर मौजूद हुंदा ते मेरी इस बात की उची बोलो तस्दीक करदा आमीना देलाल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा कलमा पढ़ने वालो हजरत अबू सईद खुदरी बयान करदे ने आमीना बिलाल खुतबा दे रहे ने खुतबा देंदियां देंदियां मेरे नबी अलैहि सलाम ने फरमाया फरमाया बेलियो अल्लाह ने अपने एक बंदे नूं इख्तियार दिता है भावे दुनिया ते रवे भावे रब की जन्नत अंदर आ जाए हजरत अबू बकर रो पे ने रवायत दा अगला हिस्सा समाप्त करो मेरे नबी अलैहि सलाम ने फरमाया फरमाया बेलियो तुहाडे मेरे ते बड़े एहसान ते बड़ियां नेकियां सारियां दियां नेकियां दा बदला दे चला अबू बकर तेरिया नेकियां दा बदला मैं देने दी ताकत नहीं रखदा कल कयामत दा दिन होएगा अल्लाह ही तेरिया नेकियां दा बदला ता करेगा फरमाया बेलियो मस्जिद नबवी दे कई दरवाजे ने सारे बंद कर देने ने अबू बकर दा दरवाजा दरवाजा अज भी खुला है वो दरवाजा अज भी खुला है रोजे दी बैक साइड ते जिहड़ा दरवाजा है अज भी खुला है फरमाया वो बंद नहीं करना क्यों मेरे नबी नूं पता है मेरे तो बाद मेरे मुसल्ले ते खड़ा होण वाला अबू बकर है खिलाफत दा पार चुकण वाला अबू बकर है उम्मत नूं इकट्ठा रखण वाला अबू बकर है इंशाल्लाह अगले जुमे बयान करांगा आमीना दे लाल वफात पा गए सहाबा दे दो ग्रोह बन गए अंसार ते मुहाजरीन एक आंदे ने खलीफा साडे च होएगा एक आंदे ने साडे च होएगा अल्लाह दे नबी अलैहि सलाम दे यार अबू बकर दा जदों नाम आया अल्लाह दी इज्जत दी कसम किसे एक ने भी अबू बकर ते उंगल उठाई सारे मुत्तफिक हो गए सारे आनिया अपने अल्लाह अकबर अल्लाह जज्बात मजरू कर ले और आमीना दे लाल दे यार अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु दी बैत कर ले सब तो पहले अबू बकर दी बैत करने वाला उमर है उची बोलो कौन है हजरत अली भी बैत की थी लेकिन चंद मां ठहर के हजरत अली ने चंद मां ठहर के क्यों बैत की थी इंदी वजह
हजरत अली अल मुर्तजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दे दिल दे अंदर ख्याल सी कि मैं नबी अलैहि सलाम दा कुर्बतदार हां, रिश्तेदार हां, आप दा दामाद हां। नबी अलैहि सलाम ने मैनू अपना वीर आखे, मशवरा कर लेना चाहिदा सी, बस बाकी खिलाफत दे हकदार हजरत अली अपने आप नू नहीं समझदे सन। हजरत अली अमीरुल मोमिनीन बने, खलीफातुल मुस्लिमीन बने, कूफे दे मिंबर ते चढ़े ने ते किसे कूफी ने आखिया अली हक ते तेरा पहले बनदा सी। हजरत अली अपनी तलवार निकाल देने फरमाया कूफियो मेरा पहले बनदा हुंदा, मैं जवान भी सा, सारे नालों बहादुर ते दलेर भी सा, जंगजू भी सा, बाकी बजुर्ग सन, हक बनदा हुंदा ते तलवार ना लै लैंदा, मेरा हक बनदा ही नहीं सी। पुछया गया अली जी तुहाडे दिल अंदर कदी खया खिलाफत दा अल्लाह अकबर ख्याल नहीं आया? फरमाया अबू बकर दे हुंदियां कदी नहीं आया, उमर दे हुंदियां? फरमाया नहीं आया। हाँ जदों हजरत उस्मान दी वारी आई उस वक्त मेरे दिल च ख्याल आया कि हो सकदा है, लेकिन जदों हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा नाम आया ते सब तो पहले बैत करन वाला अली है। उची बोलो कौन है? कयामत तक कोई इनकार कर सकदा? अबू बकर सिद्दीक दे दौर अंदर वक्त दा चीफ जस्टिस, चीफ जस्टिस दी हैसियत दा पता है? क्यों पाकिस्तानी हो ओ पता जे ना, तुहानू ते पता होना चाहिए चीफ जस्टिस दी हैसियत दा, जिन्हों दिल करे ला दे ते जिन्हों दिल करे कादी। अबू बकर सिद्दीक दे दौर अंदर फैसले करने वाले हजरत अली ने, हजरत उमर दे दौर अंदर फैसले करने वाले हजरत अली ने, और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत अली दी राय दा एहतराम करदे। हजरत अली नू अल्लाह ने नबी अलैहि सलाम दी सब नालों ज्यादा कुर्बत अता कीती। ए अली दी इनफरादी हसीयत है कि बचपन भी नबी दी गोद अंदर, जवान होए ते नबी दी गोद अंदर, बचपन पाया ते नबी दे घर, तरबियत पाई ते नबी दे घर। एक जानिया का मुकदमा हजरत उमर की अदालत आया, फरमाया इनकी गर्दन उतार दियो। हजरत अली उल मुर्तजा नु पता चलिया इस जानिया मजनून है, दीवानी है, यानी इनका दिमाग काम करदा। हजरत अली आए, फरमाया अमीर उल मोमिनीन इजाजत होवे जी अली? फरमाया अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया अल्लाह ने तिना बंदियां तो कलम उठा लिया, तिना बंदियां उन्हां दे अंदरों एक मजनू दीवाना पागल भी है जिंदे तो कलम उठाया गया है। अमीर उल मोमिनीन इंदे ते हद नहीं लगेगी, जानिया है इनू संसार नहीं किया जाएगा, इनू पत्थर नहीं मारे जाएंगे, क्योंकि इंदा दिमाग काम करदा, ये दीवानी है, मजनू है। अल्लाह अकबर अल्लाह। लेकिन अजकल कई जान बुझ के दीवानियां बनिया ने, मजनू बनिया ने। ए बदामी बाग की भी एक पीरनी आई है ना मंदिर आम ते, बड़ी फेमस हुई है और इतनिया फख्स गल्ला कर दी है, इतनिया गंदिया गल्ला अली हजवेरी के दरबार के सामने बैठी। पता नहीं साढ़े अदारे क्यों नहीं नोटिस लै रहे, आए दिन और रब के बलिया की तौहीन कर दी। आंदी सारी दुनिया मेरी मुरीद है, अस्तग़फिरुल्लाह माज़ल्लाह, नंगे सिर और लोगों नू बदकारी दी दावत दिंदी इस तरह दियां गंदियां गल्लां कि जिहड़ियां मस्जिद अंदर कीतियां नहीं जा सकदियां। शो अपने आप नू पागल ते दीवानी करवांदी। अल्लाह अकबर अल्लाह। लेकिन पता उन्हूं सारे कि मैं इंटरव्यू देना है, किंदे कोलों 5000 लैना ते किंदे कोलों 3000 लैना है। जिन्हों हजारां दा पता वह दीवाना ते मजनू ते पागल। गल दूर चली गई। हजरत उमर ने हजरत अली दा नबी अलैहि सलातो व सलाम दा फरमान अली पाक दी जुबान चो सुनिया ते फौरन आखिया अली तुसी सच्चे हो, मैं इस मामले दे अंदर गलत हाँ, अल्लाह मैनू माफ फरमाए। अली बचा लिया ही। कल क़यामत वाले दिन अल्लाह दी बारगाह अंदर मैं की जवाब देंदा अगर इस मजनू औरत नू मैं हद लगा देंदा?
आमीना दे लाल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा कलमा पढ़ने वालो मेरे नबी ने सलातो व सलाम नु बुखार बड़ा तेज है ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा यार अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह दे नबी फरमांदे ने मुरूआ बा बकरिन फल युसल्ली बिन्नास बड़ी मारूफ रवायत है बुखारी मुस्लिम दी अम्मा जी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा आ फरमांदियां ने मैं कई बारी नबी पाक नु आखिया लेकिन आमीना दे लाल फरमांदे ने नहीं आयशा अल्लाह पसंद नहीं करदा अबू बकर तो अलावा मेरे मुसल्ले ते कोई होर आवे ओए लाहौरियो नबी दी जिंदगी दे अंदर 17 नमाज़ा अबू बकर सिद्दीक ने पढ़ाया अल्लाह दे नबी तशरीफ लेके आए ने सहाबा इकराम मगर सफा बना के खड़े ने हत्ता ते हाथ मार रहे ने मेरे नबी अलैहि सलाम दा यार अबू बकर नमाज पढ़े है तवज्जो दे नाल अल्लाह सहाबा ने ज्यादा हत्ता ते हाथ मारे अबू बकर ने तवज्जो की नबी अलैहि सलाम आ रहे ने हजरत अबू बकर पीछे आना चाहते ने आपने इशारा किया अबू बकर पीछे नहीं आना हजरत अबू बकर ने आसमान वाल हाथ उठाया अल्लाह का शुक्र अदा किया सोनिया रब्बा तेरा लख लख शुक्र है अल्लाह के नबी ने मैनू इतना मुकाम ते शान दी है लेकिन फिर अबू बकर पीछे आ गए अल्लाह के नबी ने इमामत कराई है सलाम फिर गया तो मेरे नबी फरमाते ने अबू बकर जो तो मैं जो आख्या अबू बकर मेरी गल क्यों नहीं मनी फरमाया सोनिया अबू कहाफा दे बेटे दी जुर्रत के नबिया दे इमाम दी इमामत करवावे अल्लाह के नबी जी मेरे को खड़ा नहीं सी होया जाना अल्लाह के नबी अलैहि सलाम फरमाते ने ओए बेलियो तुसी हत्ता ते हाथ मार रहे सो मर्दा दा काम नहीं हत्ता ते हाथ मारना जो नमाज अंदर इमाम नु अगाह करना है सुबहान अल्लाह कहना है की कहना है उसी बोलियो की कहना है ये औरतां दा काम है औरत इमाम नु अगाह करेगी ते अपनी उल्टी हथेली ते हाथ मार के मर्द इमाम नु अगाह करेगा इमाम अगर करात गलत कर रहे हैं इमाम अगर सजदे की बजाय अल्लाह अकबर अल्लाह दोवां दी बजाय एक कर दे या दोवां दी बजाय तीन करन लग दे मगर मुक्तदियां नु चाहिए और खास तौर ते जिहड़ा इमाम दे मगर खड़ा होवे नाइब इमाम वह होना चाहिए कि जिंदे होशो हवास कायम हो और फौरन इमाम दी तौसीह कर दे इमाम गलती करन लगे सुभान अल्लाह कवे क्योंकि इमाम भी इंसान है बोलो इमाम भी इंसान है बाद अंदर असी तनकीद करने आ वक्ती तौर ते साडे कोल बोलिया नहीं जांदा बोलना चाहिए सुभान अल्लाह ताकि इमाम अपनी तौसीह कर ले अल्लाह के नबी फरमाते ने औरतों वास्ते हत्ता ते हाथ मारने मर्द कहणगे सुबहान अल्लाह ते आमीना दे लाल हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाल ही अबू बकर नु मुखातब होए अबू बकर जदों मैं तैनूं इशारा कीता है हुक्म दित्ता है तू मुसल्ले ते क्यों नहीं खड़ा आया सुनिया मैं नमाज दे विच ही अल्लाह दा शुक्र अदा कीता कि तुसीं इतनी शान और इतना मुकाम मैनूं दित्ता है पर मेरी जुर्रत नहीं कि मैं तुहाडे हुंदिया मुसल्ले ते खड़ा हो जावां ए अबू बकर है जिन्हों जिंदगी दे अंदर आमीना दे लाल अपने मुसल्ले पाक ते खड़ा कर गए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कायनात वाले हो अल्लाह अकबर अल्लाह कल कयामत दा दिन होएगा लोगों नू आवाज मारी जाएगी जन्नत दे दरवाजिया च अल्लाह सानू ही उन्हां च शामिल फरमा दे नमाजी नू नमाज वाले दरवाजे चो रोजेदार नू रोजे वाले दरवाजे चो इंदा माना ए वे कि जेड़ा नमाज अंदर ज्यादा बेहतर होएगा उन्हों नमाजी नमाज के दरवाजे चो आवाज पाएगी जेड़ा रोजे अंदर ज्यादा बेहतर होएगा उन्हों रोजे वाले दरवाजे चो आवाज पाएगी इस तरह हाजी नू हज वाले दरवाजे चो आवाज पाएगी जकात व देन वाले नू जेड़ा इस मामले च अच्छा होएगा ते हजरत अबू बकर सिद्दीक जिन्हों जन्नत का शौक है आंदे ने सुने कोई इंजा भी होएगा जिन्हों जन्नत के अठा दरवाजों चो आवाज पेगी फरमाया हाँ अबू बकर मैनू अल्लाह दे हाँ उम्मीद है तू उन्होंने शामिल है कि जिन्होंने जन्नत के अठा दरवाजों चो आवाज पेगी हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हो
नबी मोहतरम जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा ओ यारे के जिंदे बारे आमिना दे लाल ने फरमाया लोगो कल कयामत वाले दिन अल्लाह अपने चेहरे दा दीदार करवाएगा। कहो इंशाल्लाह। आम तौर ते मोमिना नू आम तौर ते, लेकिन अबू बकर तू वाहद शख्सियत है उम्मत दे अंदरों जिन्हों अल्लाह खास तौर पर अपने चेहरे का दीदार नसीब फरमाएगा। अल्लाह को दुआए जो बयान की ता अमल दी तौफीक अता फरमा। इंशाल्लाह मजीद रवायात अल्लाह दे फजल दे नाल मुस्तनद रवायात अगले जुमा तो इंशाल्लाह अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अनहु दा कलमा पढ़ना इस्लाम लेके आना आप दा मेराज दी तस्दीक करना फिर हिजरत दा सफर और आप दे मुकाम अंदर चंद रवायात इंशाअल्लाह ताला बुखारी मुस्लिम दियां मजीद पेश करांगा। अल्लाह को दुआए अल्लाह सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अनहु दी मुहब्बत साढ़े दिलों के अंदर दुबाला फरमा दे ज्यादा फरमा दे। अल्लाह आप जैसा तकवा परहेजगारी अता फरमा दे आप जैसी नमाज पढ़न की तौफीक अता फरमा नबी पाक नाल आप जैसी मुहब्बत करन की तौफीक अता फरमा। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।